بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة النساء آيت نمبر 23 سے. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات أختي وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي حرام کر دی گئی ہیں تم پر تمہاری مائیں تمہاری لڑکیاں اور تمہاری بہنیں تمہاری پھپھیاں اور تمہاری خالائیں اور بھائی کی لڑکیاں اور بہنوں کی لڑکیاں اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا اور تمہارے دو شریک بہنیں تمہاری ساس اور تمہاری وہ پرورش کردہ لڑکیاں جو تمہاری گود میں ہیں تمہاری ان عورتوں سے جن سے تم نے دخول کر چکے دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما پھر اگر تم ان سے جمع نہ کیا ہو تو پھر تم پر کوئی گناہ نہیں اور بیٹوں کی بیویاں اور تمہارا دو بہنوں کا جمع کرنا یعنی ایک وقت میں بیک وقت نکاح میں رکھنا دو بہنوں کا حرام ہے اور جو گزر چکا سو گزر چکا بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور مہربان ہے. اب اس آیت میں جن سے نکاح حرام ہے ان کا ذکر کیا گیا ہے. یہ نسب کے رشتے ہیں جن سے نکاح حرام ہے. نسب دراصل اصل خاندان کو کہتے ہیں اور رضائی رشتے جو دودھ شریک ہوتے ہیں. اور جو نسب سے حرام ہے وہ رضاعت میں بھی حرام ہوں گے. وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ كِتَابَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ فَمَا اسْتَمْتَعْتُم بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. اب حرام کہی گئی کون شادی شدہ عورتیں مگر وہ جو تمہاری ملکیت میں آ جائیں اور اللہ نے یہ احکامات تم پر فرض کر دیے ہیں. ان عورتوں کے سوا اور عورتیں تمہارے لیے حلال کر دی گئی ہیں کہ اپنے مال کے مہر سے تم ان سے نکاح کرنا چاہو برے کام سے بچنے کے لیے نہ شہوت کے لیے. اس لیے جن سے تم فائدہ اٹھاؤ تو ان کو ان کا مقرر کردہ مہر بھی ادا کرو اور تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم آپس کی رضامندی سے جو طے کر لو اور بے شک اللہ تعالیٰ حکمت والا اور علم والا ہے. محصنات کا مطلب ہے شادی شدہ عورتیں، آزاد عورتیں، پاک دامن عورتیں اور مسلمان عورتیں. اس کا شانِ نزول اس طرح ہے کہ جب بعض جنگوں میں کافروں کی عورتیں مسلمانوں کی قید میں آ گئیں تو مسلمانوں نے ان سے ہم بستری کرنے میں کراہت محسوس کی کیونکہ وہ شادی شدہ تھیں. صحابہ اکرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اور جس پہ یہ آیت نازل ہوئی جس سے معلوم ہوا کہ جنگ میں حاصل ہونے والی کافر عورتیں جب مسلمانوں کی لونڈیاں بن جائیں تو شادی شدہ ہونے کے باوجود ان سے مباشرت کرنا جائز. البتہ اور جو نکاح کرے وہ مہر ادا کرے اور اس میں کوئی گناہ نہیں کہ آپس میں رضامندی سے مہر میں کمی پیشی کرے یا بیوی معاف کر دے. اور نکاح کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ گواہی ضروری ہے، نکاح کا اعلان کیا جائے، لڑکی کے گھر والوں کی رضامندی ضروری ہے. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ
बादुकुम मिन बाद। और तुम में से जिस किसी को आज़ाद मुसलमान औरतों से निकाह करने की वसत और ताकत ना हो तो वो मुसलमान लोंडियों से जिनके तुम मालिक हो निकाह कर ले, और अल्लाह तुम्हारे अमाल को बखूबी जानने वाला है कि तुम सब आपस में एक ही जैसे हो। फ़ांकिहूहुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना व आतूहुन्ना अजूरहुन्ना बिलमारूफ मुहसनातिन غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب। इसलिए उनके मालकों की इजाज़त से उनसे निकाह करो और कायदे के मुताबिक उनके मेहर उनको अदा करो, और वो पाक दामन हो और ना बदकारियाँ करने वाली हो और ना ही खुफिया आशनाई करने वाली हो। बस ये जब लोंडियाँ निकाह में आ जाए फिर उन अगर वो बेहयाई का काम करें तो उन्हें आधी सज़ा दो। ज़ालिका लिमन खशियल अनाता मिनकुम व अन तस्बिरू खैरुल लकुम। इस सज़ा से जो औरतें आज़ाद की हैं, अगर तुम सब्र करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी कनीज़ से निकाह का ये हुक्म तुम में से इन लोगों के लिए है जिन्हें निकाह का जिन्हें गुनाह का अंदेशा हो, और तुम्हारा सब करना तुम्हारे लिए बेहतर है, और इसलिए अगर तुम सब्र करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। और यहाँ लोंडी से निकाह की शर्त बताई गई है कि वो मोमना हो और इसकी अजमत का मियार ईमान को बनाया। बस निकाह करो उनसे और उनके सरबराह के इज़न से, और उन्हें मेहर अदा करो। अब ख़ानदानी लड़की की नस्बत लोंडी को आधी सज़ा क्यों? क्योंकि उनकी हिफाजत के मौका कम हैं और इनके हकूक़ भी आधे हैं। उन्हें ये सज़ा क्यों इसलिए दी जाती है कि वो डरें गुनाह करने से, बदकारी की वजह से उनको उनके मेहर अदा ना करो। जो बदकारी से डरता है कि वो शादी के बगैर गुनाह का शिकार हो जाएगा, तो उसे क्या करना चाहिए कि वो सब्र करे। हो सकता है कि कुछ ठहर के अल्लाह तुम्हें इससे अच्छी औरत अदा कर दे। अल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। युरीदुल्लाहु लियुबय्यना लकुम व यहदियकुम सुननल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम व यतूबा अलैकुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। अल्लाह चाहता है कि बयान करे तुम्हारे लिए और तुम्हें हदायतें पहले के नेक लोगों की राह पे चलने की, और तुम्हारी तौबा कबूल करे, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। यानी अल्लाह के अहकाम में उनके लिए भलाई और खैर है और रहनमाई करे तुम्हारे उनकी यानी उन अहकाम के बताने का मकसद क्या है, ताकि वो तुम्हारी बेहतरीन रहनमाई करे। वल्लाहु अलीमुन हकीम यानी अल्लाह तुम्हें ये बातें अपने इल्म और हिकमत की बदौलत में बता रहा है जो तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है। वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम व युरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊना अश्शहवात तमीलू मेलन अजीमा। और अल्लाह चाहता है कि तुम्हारी तौबा कबूल करे। जो लोग ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं वो चाहते हैं कि तुम उनसे दूर हट जाओ। और ख्वाहिशात की पैरवी कौन लोग करते हैं? मुनाफिकीन, वो लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों की मुखालफत करते हैं और एतराज़ात करते हैं। और ख्वाहिशात की पैरवी करने वालों का रवैया क्या होता है कि वो अपने कुछ सख्त तरीक़ों पर चलना चाहते हैं, वो इन असलाहत पर अमल ही नहीं करते और अपने बाउस्ताद के तरीक़ों की पैरवी करना चाहते हैं। अब ख्वाहिशात की पैरवी करने वाले लोग क्या चाहते हैं कि तुम हक से बातिल की तरफ झुक जाओ, यानी दीन हक को कबूल करने की बजाय बातिल तरीक़ों पर जम जाओ। युरीदुल्लाह अन युखफ्फ अन्कुम व खुलिकल इंसानु ज़ईफा। और अल्लाह चाहता है कि तुमसे हल्का कर दे, क्योंकि इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। इस कमज़ोरी की वजह से गुनाह में मुबतला होने का डर है, इसलिए आसानियाँ फराहम की कि उन्हें लोंडी से शादी करने की इजाज़त दी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तुरादिम मिनकुम ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अपने आपस के माल नाजायज तरीक़ों से मत खाओ, मगर ये कि खरीदो फरोख्त तुम्हारे आपस की रजामंदी से हो,
और अपने आप को कतल ना करो, बेशक अल्लाह ताला तुम पर मेहरबान है। अब औरतों के मुतलक इस्लाहात के बाद माल के मुतलक इस्लाहात बयान की गई हैं। इसमें बातल तरीका क्या बताया गया है, से मुराद है कि हर वो तरीका जिसमें धोखा, फ्रेब, जालसाजी, मिलावट चीज़ें शामिल की जाएं। और तजारत, तजारत बेहतरीन जरिया है आमदनी का, ताजिर को बहुत बड़ा इसका अजर दिया जाएगा। हदीस में है, नबी वसल्लम ने फरमाया, सच्चा ताजिर रोज़े क़यामत अर्श के साए तले होगा। वला तक्तुलू अनफुसकुम, यानी अपने जैसे मुसलमान को मारना या खुदकुशी करना, यानी इंसान के पास उसकी जान अमानत है। वमन यफअल ज़ालिका उद्वानन व ज़ुल्मन फसौफ नुस्लीही नारा व काना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और जो शख्स ये नाफरमानियाँ, सरकशी और ज़ुल्म करेगा तो उन करीब हम उसे आग में दाखिल करेंगे और ये अल्लाह पर आसान है। मैं यफअल ज़ालिका, यानी अल्लाह की नाफरमानियों के काम, माल को पातल तरीके से खाना, कत्ल करना, खुदकुशी करना, ये सब कबीरा गुनाह हैं। अल्लाह तुम पर मेहरबान है, ये हुक्म इसलिए दिया जा रहा है कि तुम से वो बहुत प्यार करता है। नाफरमानों के लिए अल्लाह ताला ने आग तैयार कर रखी है और उसमें वो दाखिल किए जाएंगे। तजतनी भू कबाइरमा तुनहौन अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा, अगर तुम इन गुनाहों से बचते रहोगे जिनसे तुमको मना किया गया है, तो फिर तुमसे तुम्हारे छोटे गुनाह भी दूर कर दिए जाएंगे और तुम्हें इज्जत और बुजुर्गी की जगह पर दाखिल किया जाएगा। गुनाहों से बचने का फ़ायदा बयान किया दिया गया है कि वो तुमसे तुम्हारी बुराइयां दूर कर दी जाएंगी और तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। वला ततमन्नौ मा फद्दलल्लाहु बिही बअदकुम अला बअद للرجال نصف مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن, और ना तुम तमन्ना करो, आरजू करो उस चीज़ की जिसके बायस अल्लाह ने तुमसे बास को बास पर बुजुर्गी अदा की, और मर्दों का इसमें से एक हिस्सा है जो उन्होंने कमाया और औरतों के लिए इसमें से एक हिस्सा है जो उन्होंने कमाया। وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا, और अल्लाह से उसका फ़जल मांगो और बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا, ماں باپ یا قرابت جو छोड़ मरे उसके वारिस हमने मुकरर कर दिए हैं, और जिनसे तुमने अपने हाथों से माहदा किया है उन्हें उनका हिस्सा दो, और बेशक अल्लाह ताला ऊपर हर चीज़ पर हाजिर है। यानी हर मर्द और औरत जो कुछ भी छोड़ कर जाए उन उसके वारिस उसके वालदैन और करीबी रिश्तेदार होंगे। الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واحجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا, मर्द औरतों पर हाकम है, इसी वजह से अल्लाह ने एक दूसरे पर फजीलत दी है, और इसी वजह से कि मर्दों ने अपने माल खर्च किए हैं, बस नेक फरमाबरदार औरतें खावंद की अदम मौजूदगी में हिफाजत करने वाली, निगहदाश्त करने वाली हैं, और जिन औरतों की नाफरमानी की उन्हें उनसे बिस्तर अलग छोड़ दो, उनके बिस्तर उनसे अलग कर लो और उन्हें मार की सज़ा दो, फिर अगर वो ताबेदारी करें तो उन पर कोई रास्ता तलाश ना करो, और बेशक अल्लाह ताला बड़ी बुलंदी और बड़ाई वाला है। क़वाम का मतलब है मर्द औरत की निगहबानी करे, उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखे, घर का इंतज़ाम चलाए, ये कहकर मर्द पर बोझ डाल दिया गया है क्योंकि मर्द को औरत के मुकाबले में जिस्मानी ज़हनी सलाहियत ज़्यादा दी गई है।
और अल्लाह ने बास को बास पर फजीलत दी। जिन मर्द को जिस्मानी कुव्वत और जिम्मेदारियाँ सलाहियतें उन्हें औरतों के मुकाबले में ज़्यादा दी गई। मर्द खर्च करने वाले हैं इसलिए उन्हें कवाम बनाया गया है। और औरतें कैसी होनी चाहिए? नेक औरतें, फर्मा बरदार औरतें। बिमा हाफिज़ल्लाह, यानी अल्लाह ने औरतों के हकूक़ की हिफाजत की मर्दों को निगरान बना दिया। और औरतों की सरकशी पर उनके साथ कैसा रवैया अख्तियार करें? यानी उन्हें नसीहत करो और छोड़ दो बिस्तरों में, यानी उनके बिस्तर अलग कर दो, और उनको मारो यानी हल्की फुल्की चीज़ यानी मसवाक। हो सकता है कि वो अपनी रविश से बाज आ जाए। फिर अगर वो तुम्हारी बात मान लें तो उन्हें मारने के बहाने ना ढूंढो। وإن خفتم شقاقا بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حبيبا। अगर तुम्हें मियाँ बीवी के दरमियान आपस के अनबन का खौफ हो तो एक मनसफ मर्द वालों में से और एक औरत के घर वालों में से मुकर्रर कर लो। अगर ये दोनों सुलह करना चाहेंगे तो अल्लाह दोनों को मिला देगा, बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला और ख़बर रखने वाला है। अब घर के अंदर मज़कूरा तरीके का जिक्र किया गया है कि अगर खौफ है तुमको इख्तलाफात का, दुश्मनी का इन दोनों के दरमियान यानी मियाँ बीवी के दरमियान, तो उन दोनों के घर वालों से एक मनसब मुकर्रर कर लो। وَعَبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا। और इबादत करो अल्लाह की और ना शरीक ठहराओ उसके साथ किसी को, और वालदैन के साथ एहसान करो, रिश्तेदारों से, यतीमों से और मस्कीनों से, कराबतदार हमसाया से, अजनबी मुसाफिर से और पहलू के साथी से और राह के मुसाफिर से, और उनसे जिनके मालिक हुए तुम्हारे हाथ। बेशक अल्लाह ताला तकब्बुर करने वाले और शेखी खोर को पसंद नहीं करता। ख़ानदानी ज़िंदगी के असूल बताए हैं कि माशरे के कुछ और अफराद की तरफ तवज्जो दिलाई गई है, उनके हकूक़ की अदायगी सिखाई गई है। और सबसे पहले अल्लाह ने अपना हक़ बताया है कि अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह का हक़ पहचानो और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। जो अल्लाह से डरता है वही अल्लाह के और बंदों के हकूक़ अदा करने वाला होता है। वालदैन के साथ एहसान की दो सूरतें हैं। वालदैन के साथ इज़्ज़त और एहतराम से पेश आओ, वालदैन से नरमी से बात करो और उनकी खिदमत करो। रिश्तेदारों से अच्छा सलूक, यतीमों मस्कीनों से और पड़ोसी रिश्तेदारों से, हमसाए अजनबी से और साथी के पहलुओं से और मुसाफिर से। हदीस शरीफ में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हमसाए के बारे में जिब्राईल अलैहिस्सलाम वसीयत करते रहे यहाँ तक कि मैंने गुमान किया कि वो इससे वारिस बना देंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की नज़र में सबसे आला वो शख्स है जो अपने पड़ोसी के हक़ में बेहतर हो। और अल्लाह ताला किसे नापसंद करता है? मुतकब्बिर और शेखी खोर को, जो अपनी ज़बान से खुद ही तारीफ़ करने वाला हो। हदीस शरीफ में है कि वो शख्स जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में राई के दाने बराबर भी तकब्बुर होगा, क्योंकि मुतकब्बिर और मगरूर शख्स सही मानों में ना हक इबादत अदा करता कर सकता है और ना ही अपनों और बेगानों के साथ हुस्न सुलूक कर सकता है। الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا। और जो लोग बुखल करते हैं दूसरों को भी बुखली करने को कहते हैं, और अल्लाह ने उन्हें जो अपने फजल से दे रखा है उसे वो छुपा लेते हैं, और हमने इन काफरों के लिए जिल्लत की मार तैयार कर रखी है।
अब बखील कौन होता है जो दूसरों के हक़ अदा करने में तंग दिल हो। इसकी अलामत यह है कि वह मांगने वालों को बहुत जिक्र करता है और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को झूठ बताकर कहता है कि ये तो इसे यही तरीका है। इसी तरह ना तो वो खुद खैर का काम करता है, ना ही वो दूसरों को खैर के काम करने देता है। और बखील अपने बुखल पर पर्दा डालने के लिए दूसरों को भी क्या करता है, बखील बना देता है। और अल्लाह ने ऐसे लोग काफिरों के लिए अजाब मुहीन तैयार कर रखा है। والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا। और जो लोग अपना माल लोगों के दिखावे के लिए खर्च करते हैं और अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान नहीं रखते, उनका साथी शैतान है और वो बदतरीन साथी है। वो लोग यानी बखील करने वाले क्या करते हैं, अपने मालों को लोगों के दिखावे के लिए खर्च करते हैं, अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान नहीं रखते, और उनका साथी कौन है, शैतान है जो उनका बहुत ही बुरा दोस्त है, जिसने उन्हें दिखावे की नमाज, रोज़ा, सदका और शिर्क करना सिखाया। وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا। भला उनका क्या नुकसान था कि अगर वो अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान ले आते और जो अल्लाह ने उन्हें अता किया उसे खर्च करते, और अल्लाह खूब जानने वाला है। मेरे यकार और बखील के खात्मे के लिए हमें क्या करना चाहिए, अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान रखना चाहिए और दूसरों पर खर्च करना चाहिए। ये शैतान के वसवसे होते हैं जो इंसान को नेकी के कामों से उन्हें रोकते रहते हैं। इन्ना अल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाला ज़र्रा वइन तक़ु हसनतन युदाइफ़हा वयूति मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा। बेशक अल्लाह नहीं ज़ुल्म करता ज़रा बराबर, अगर नेकी हो तो वो उसे दुगना कर देता है और अपने पास से बड़ा अजर अता करता है। इसलिए इंसान को नेकी करते हुए बुखल से काम नहीं लेना चाहिए, ख्वाह वो नेकी ज़र्रा बराबर ही क्यों ना हो।